الدين الخالد. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة ما سبقكم بها أحد من العالمين، إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء، بل أنتم قوم مسرفون. معزز حاضرين، مقامی جمعیت اہل حدیث مدن پورا کی طرف سے مسجد اہل حدیث طیب شاہ میں پچھلے سال ایک مبارک سلسلہ شروع کیا گیا قصص الانبیاء کا، اور جس میں یہ طے پایا کہ تمام انبیاء کرام جن کا ذکر قرآن مجید میں ہے، موجود ہے، ان کی زندگی کے تعلق سے، ان کی سیرت کے تعلق سے سلسلے وار خطابات ہوں گے. پچھلے سال مارچ میں ابھی آپ نے سنا کہ آخری پروگرام ہوا، اس کے بعد کووڈ کی وجہ سے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے کافی لمبے عرصے کے بعد اس سلسلے کی اگلی کڑی آج آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے. آج مجھے ذمہ داروں نے دو نبیوں کا ذکر کرنے کا مکلف کیا ہے، حضرت لوط علیہ السلام اور حضرت شعیب علیہ السلام. قرآن مجید میں اگر آپ نبیوں کے واقعات کی ترتیب دیکھیں گے تو اکثر مقامات پر حضرت ابراہیم کے واقعے کے بعد حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر ہے. حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم کے بھتیجے تھے، حضرت ابراہیم کے ایک بھائی تھے ہاران، ان کے بیٹے تھے حضرت لوط علیہ السلام. جب حضرت ابراہیم نے اپنا وطن چھوڑا تو حضرت لوط نے بھی وطن چھوڑا. اور یہاں ایک بات نوٹ کر لیں کہ حضرت ابراہیم نے جب توحید کی دعوت دی تو حضرت ابراہیم پر صرف دو لوگ ایمان لائے، ان کے پورے شہر میں، ان کی پوری بستی میں صرف دو لوگ ایمان لائے. ایک تو حضرت لوط، ان کے بھتیجے ایمان لائے، اور دوسرے ان کی بیوی حضرت سارا ایمان لائی. اس طریقے سے حضرت ابراہیم کے اوپر ایمان لانے والوں میں السابقون الاولون میں سے حضرت لوط علیہ السلام ہیں. حضرت ابراہیم عراق سے ہجرت کر کے فلسطین چلے گئے، اور حضرت لوط علیہ السلام اردن کے مشرق میں ایک جگہ پڑتی تھی جس کا نام صدوم تھا.
सदूम और अमूरा ये दो बस्तियां थी उस जमाने की, हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने वहीं जाकर के क़याम किया। ये कहिए कि अल्लाह ने उनको वहां बसने का हुक्म दिया। मौजूदा वक्त में डेड सी के नाम से जो समंदर मिलता है, जिसको बहरे मुर्दार या अल बहरुल मय्यित कहा जाता है, और मौजूदा वक्त में वो इज़राइल के ज़ेर हुकूमत आता है, वो तो वो डेड सी के पास आज भी ऐसे खंडरात मिले हैं जिससे मालूम होता है कि हजारों साल कबल हजरत लूत अलैहिस्सलाम की जो कौम पर अजाब नाजिल हुआ था वो वही जगह थी। और यहां एक बात और नोट कर लें कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती पर जो अजाब आया, अल्लाह ताला ने एक निशानी के तौर पर उस बस्ती के कुछ हिस्सों को बाकी रखा। और मक्का के मुशरिकीन जब तिजारत करने के लिए शाम जाते थे तो वो बस्ती उनके रास्ते में पड़ती थी। इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह हिज्र में मक्का वालों से कहा है कि वइन्नहा लबिसबीलिम मुकीम, वो बस्ती तुम्हारे रास्ते में है, जाओ देखो अल्लाह का इनकार करने वाले और रसूल का इनकार करने वालों का अंजाम क्या हुआ। तो हजरत लूत अलैहिस्सलाम इस बस्ती में रसूल बना करके भेजे गए। ये जो कौम थी शिर्क तो करती थी, सबसे बड़ा जो गुनाह था वो शिर्क करती थी। उसके अलावा इस कौम ने एक गुनाह ऐसा किया, एक गुनाह का ऐसा इर्तिकाब किया कि उस गुनाह की मूजिद थी ये कौम, उस गुनाह का इन्वेंशन किया, उस गुनाह का आविष्कार किया, उस गुनाह को उसके पहले किसी ने नहीं किया था। वो कौन सा गुनाह था? कुरान मजीद का आठवां पारा उठाइए, सूरह आराफ की आयतें हैं। وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا أَحَدٌ مِّنَ الْعَالَمِينَ। اور یاد کرو حضرت لوط علیہ السلام کو جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم ایسا فحش کام کرتے ہو، ایسا گندا کام کرتے ہو، مَا سَبَقَكُمْ بِهَا أَحَدٌ مِّنَ الْعَالَمِينَ، جو تم سے پہلے دنیا میں کسی نے نہیں کیا۔ गुनाह करना खतरनाक है, लेकिन गुनाह की शुरुआत करना यह बहुत खतरनाक बात है। हमारी जात के जरिए कोई गुनाह समाज में शुरू हो जाए, उस गुनाह के मूजिद हम बन जाए, यह बहुत खतरनाक बात है। लूत अलैहिस्सलाम की कौम एक ऐसा काम करती थी जो उसके पहले किसी ने नहीं किया। क्या काम था वो? इन्नकुम लतातून अर्रिजाल शहवतम मिन दूनिन निसाई बल अंतुम कौमुम मुसरिफून। अल्लाह ताला ने मर्द और औरत को पैदा किया है कि एक दूसरे की जिनसी जरूरत को पूरा करने के लिए। अल्लाह ताला के बनाए हुए इस फितरी कानून की मुखालफत करके इस कौम ने यह तरीका निकाला कि मर्द मर्द के साथ अपनी शहवत पूरी करे। अल्लाह ताला ने बड़े बलीग लफ्जों में कहा, बल अंतुम कौम मुसरिफून, तुम तजावुज करने वाले कौम वाली कौम हो। दुनिया की हर चीज में अल्लाह ताला ने जायज और नाजायज बनाया है। जायज के अंदर हम रह करके अल्लाह ताला ने हर लज्जत हमारे लिए हलाल की है, खाना है, पीना है, जिनसी लज्जत है, हर लज्जत जायज तरीके से पूरी कर सकते हैं। उस लिमिट को क्रॉस करें, उस हद को तजावुज करें, यही इसराफ है। अल्लाह ताला ने औरतें बनाई हैं तुम्हारे लिए, तुम्हारी बीवियां बनाई हैं, और तुम उनको छोड़ करके मर्दों के साथ अपनी शहवत पूरी करते हो। तो एक काम तो ये करते थे, बदफेली करते थे, गुलामबाजी करते थे, हम जिनसी करते थे, मर्द मर्द के साथ ताल्लुक कायम करता था। और दूसरा बुरा काम क्या करते थे? अभी हमारे नाजिम इजलास मौसूफ ने आयतें तिलावत की थी सूरह अनकबूत की। वो दूसरा काम ये करते थे कि वो बुराई का चर्चा करते थे, खुलेआम करते थे। एक इंसान गुनाह करे, गलत काम करे, उसको सीक्रेटली करे, छुपा करके करे, और एक आदमी खुलेआम करे, दोनों में बहुत फर्क है, और हमारी शरीयत ने फर्क किया है। अगर कोई गुनाह करके गुनाह पर फख्र करे, ओपनली गुनाह करे, तो ये तो चोरी और ऊपर से सीना चोरी है, और अल्लाह ताला इसको माफ नहीं करेगा। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफ़क़ल रिवायत है, कुल्लु उम्मती मुआफ़न इल्लल मुजाहिरून,
मेरी उम्मत के तमाम लोगों के गुनाहों को अल्लाह ताला माफ कर देगा, मगर उनके गुनाह माफ नहीं होंगे जो खुल्लम खुल्ला गुनाह करेंगे। फिर आगे अल्लाह के नबी ने वजाहत की कि खुल्लम खुल्ला गुनाह करने का मतलब क्या है। आपने फरमाया कि रात में एक इंसान कोई गलत काम करे, कोई बुरा काम करे, वो काम उसने किया या तो वो जानता है या अल्लाह जानता है, और अल्लाह ने उसके काम पर पर्दा डाल रखा है, अल्लाह ने उसके इस ऐप को दुनिया के सामने नुमाया नहीं किया, लेकिन सुबह हुई उसने दोस्तों से शेयर किया, उसने साथियों को बताया, उसने पड़ोसियों को बताया, उसने अपने गुनाह के ऊपर जो पर्दा अल्लाह ने डाला था उस पर्दे को चाक कर दिया। अल्लाह के नबी कहते ये माफ नहीं होगा। तो अइन्नकुम लतातून अर्रिजाल वतक्तून अस्सबील वतातून फी नादीकुमुल मुनकर। हजरत लूत ने कहा, सूरह अनकबूत की आयत है, अल्लाह ने हजरत लूत ने कहा तुम लोग एक तो मर्दों के साथ गलत काम करते हो, उस पर से डाका डालते हो, ये रास्ते में बैठ जाते थे, जो राहगीर गुजरते थे उनका सामान लूट लेते थे। वतातून फी नादीकुमुल मुनकर, और जो गंदा काम ये करते थे, ये ग्रुप बना करके पूरी महफिल सजा करके करते थे ये काम। हजरत लूत ने समझाया, हर तरीके से बताने की कोशिश की, इस अमल की कबाहत बयान की, उसका जायज अल्टरनेट जो शरीयत ने बताया वो भी वाजे कर दिया। लेकिन कौम का जवाब क्या था? फमा काना जवाब कौमिही इल्ला अन कालू अखरिजूहुम मिन करियतिकुम इन्नहुम उनासुन यततहरून। कहा भाई ये बड़े पाक साफ लोग हैं, इनको निकालो बस्ती से, ये हमारे साथ रहने के लायक नहीं, ये लोग बहुत पाक साफ लोग हैं, हमारा काम तुम्हें गंदा लगता है ना, चलो निकलो यहां से, हमारी बस्ती से निकलो। और चूंकि हजरत लूत अलैहिस्सलाम वहां के रहने वाले नहीं थे, देखिए खानदान और रिश्तेदारी भी बहुत बड़ा सपोर्ट होता है। अभी हजरत शुएब का वाकया बताऊंगा तो वहां यह बात आएगी कि खानदान का सपोर्ट भी बहुत बड़ी चीज होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 साल तक शेब अबी तालिब में भूखे प्यासे रहे, आपके साथ आपके मुशरिक खानदान वाले भी उस बाइकॉट में शामिल थे, यह बात आपको मालूम है। अल्लाह के रसूल के साथ सिर्फ मुसलमान नहीं तो उस बाइकॉट में, आपका पूरा खानदान था, पूरा बनू अब्दुल मुत्तलिब, अब्दुल मुत्तलिब का पूरा खानदान 3 साल तक नबी के साथ बाइकॉट में रहा। यह होता था, खानदान की एक अहमियत होती थी कि हमारा खानदान है, हम अपने खानदान का साथ देंगे। लूत अलैहिस्सलाम वहां के रहने वाले नहीं थे, पूरी बस्ती उनके लिए अजनबी है, तो यह सपोर्ट उनके पास नहीं था, तो डायरेक्ट कौम के लोगों ने तुम्हें निकाल देंगे हम। और सूरह अनकबूत में उनका जवाब अल्लाह ताला ने बयान किया, उन्होंने कहा ले आओ अल्लाह का अजाब इन कुंत मिन अस्सादिकीन, अगर सच्चे हो, हम नहीं डरते तुम्हारे अल्लाह से, हम नहीं डरते तुम्हारे अल्लाह के अजाब से। अल्लाहू अकबर, यह सोच अगर पैदा हो जाए कि अल्लाह के अजाब को ले आओ, अल्लाह के अजाब से हम नहीं डरते, यह बड़ी खतरनाक सोच है मेरे भाई। अब अल्लाह ने अजाब भेजने के लिए फरिश्तों को भेजा, लेकिन ये फरिश्ते पहले हजरत इब्राहिम के पास आए। कहां आए? फलस्तीन में हजरत इब्राहिम के पास इसहाक की बशारत देने के लिए आए। जब हजरत इब्राहिम के पास ये फरिश्ते पहुंचे तो बड़े खूबसूरत नौजवानों की शक्ल में पहुंचे, और हजरत इब्राहिम बड़े मेहमान नवाज थे। उन्होंने देखा कि ये मेहमान लोग हैं, बड़े अच्छे लोग, नेक लोग मालूम हो रहे हैं, फौरन घर गए। फजा अब इजलिन हनीस, एक बछड़ा जबा किया और उसको भूना और भून करके पेश किया। अब ये तो फरिश्ते थे, फरिश्ते खाते नहीं है, फरिश्तों को खाने पीने की हाजत नहीं है, फरिश्तों ने हाथ नहीं आगे बढ़ाया, खाना रखा हुआ है, फरिश्ते अपना हाथ नहीं बढ़ा रहे हैं। फौजा समीन हुम खीफा, हजरत इब्राहिम डर गए, क्योंकि अगर मेहमान घर में आए और खाना ना खाए, इसका मतलब वो मेहमान नहीं दुश्मन है, उस जमाने में दुश्मन माना जाता था उसको। तो फरिश्तों ने कहा कि डरिए मत, हम अल्लाह के फरिश्ते हैं, इन्ना नुबश्शिरु का बे गुलाम इन अलीम, और हम आपको आपका दूसरा बेटा, एक तो इब्राहिम को इस्माइल मिल चुके हैं हाजरा के बतन से, दूसरा बेटा हम आपको इसहाक की शक्ल में देने के लिए, उसकी बशारत सुनाने के लिए आए। वहीं पर हजरत सारा खड़ी थी, बहुत बूढ़ी हो चुकी थी और मायूस हो चुकी थी, यानी समझ चुकी थी कि अब मैं बांझ हूं, मेरे पेट से बच्चा नहीं पैदा हो सकता। हंसने लगी, क्या मजाक है भाई, मुझे बेटा होगा? तो फरिश्तों ने कहा अता जबीन मिन अम्रिल्ला, अल्लाह कह रहा है कि बेटा होगा तो फिर ताज्जुब क्या बात है, ताज्जुब की क्या बात है, अल्लाह का हुक्म है, अब ताज्जुब की कोई बात नहीं। अता जबीन मिन अम्रिल्ला, अल्लाह के हुक्म पर ताज्जुब करती हो,
अल्लाह का फैसला आ चुका है, तुम्हें बेटा होगा। अब हजरत इब्राहिम का डर खत्म हो चुका था, अब खुश हो गए, भाई बुढ़ापे में बेटा मिलने वाला है। एक बेटा तो वहां है हाजरा के पास मक्का में, अब यहां फलस्तीन में इसहाक उनको मिलने वाले हैं। अब उन फरिश्तों ने बताया कि हम एक दूसरा काम करने के लिए भी आए हैं, हम हजरत लूत की कौम पर अजाब भेजने के लिए आए हैं। हजरत इब्राहिम बड़े नरम दिल थे। अब अल्लाह ताला ने जो नक्शा खींचा है सूरह हूद के अंदर, फलम्मा ज़हबान इब्राहिम अर्रऊ वजाअतुहुल बुशरा युजादिलुना फी कौमे लूत, इब्राहिम हमसे झगड़ा करने लगा। इब्राहिम बड़े दुलारे नबी थे अल्लाह के, वो झगड़ा अल्लाह से कौन झगड़ा कर सकता है भाई। इब्राहिम उन फरिश्तों से कह रहे थे भाई उस बस्ती पर अजाब मत नाजिल करो, उस बस्ती में लूत अलैहि सलाम भी हैं, सब बुरे नहीं अच्छे लोग भी हैं, अजाब मत नाजिल करो, थोड़ा और मौका दे दो, थोड़ी और मोहलत दे दो। इस तरीके से मिन्नत करने लगे, समाजत करने लगे, फरिश्तों से कहने लगे भाई अजाब मत नाजिल करो। तो अल्लाह ने उसको झगड़ा कहा, युजादिलुना फी कौमे लूत, इब्राहिम हमसे झगड़ा करने लगा, बहस करने लगा, हमारे फरिश्तों से बहस करने लगा। इन इब्राहिम लहलीम अव्वाहुम मुनीब, और अल्लाह ने कहा कि इब्राहिम के अंदर तीन क्वालिटी बहुत ज्यादा थी, तीन चीजें बहुत ज्यादा थी, वो हलीम थे। आज हमारे समाज में ये सिफत निकल चुकी है, मेरे बर्दाश्त का मादा नहीं हमारे अंदर। ये जो समाज में गालियां हैं बर्दाश्त की कमी की वजह से, ये जो झगड़े हैं बर्दाश्त की कमी की वजह से, ये मस्जिदों में ऊंची आवाजें हैं बर्दाश्त की कमी की वजह से, बर्दाश्त की कमी नहीं, कमी है हमारे अंदर। इब्राहिम हलीम थे, कुव्वत बर्दाश्त बहुत मजबूत थी। अव्वाह, और अल्लाह के खलील होने के बावजूद रात में अल्लाह की बारगाहों में रोया करते थे, आहें भरा करते थे, अव्वाह आहें भरने वाले थे। और मुनीब, हर मुश्किल वक्त में अल्लाह की बारगाह में रुजू करने वाले थे। अल्लाह ने यहां इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इन तीन क्वालिटीज को बयान किया है कि मेरा इब्राहिम बड़ा नरम दिल, बड़ा आहें भरने वाला और बड़ा मुनीब था, इसलिए वो लूत के बारे में हमसे झगड़ा करने लगा। फरिश्तों ने कहा या इब्राहिम आरिज अन हाजा, इब्राहिम इस मसले पर बहस मत कीजिए। इन्नहु कद जा अमरु रब्बिक, अल्लाह का फैसला आ चुका है। इन्नहुम आतीहिम अजाबुन गैरु मरदूद, लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती पर अब तो अजाब आकर के रहेगा। अब ये लोग फलस्तीन से फरिश्ते कहां पहुंचे, उर्दुन में सदूम नाम की बस्ती में हजरत लूत अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे। हजरत लूत के घर पहुंचे, लूत अलैहिस्सलाम ने देखा खूबसूरत नौजवान हैं, उन्हें अभी मालूम नहीं है फरिश्ते हैं, उन्हें बस इतना मालूम है कुछ खूबसूरत नौजवान मेरे घर में आए। वलम्मा जाअत रुसुलुना लूतन सी अबहिम वज़ाक बहिम ज़रा, घबरा गए लूत अलैहिस्सलाम, अब क्या होगा, मेरी कौम के ये फाशकार, ये बदकार मेरे इन मेहमानों के सामने जाने कौन सा अमल करें, मेरे इन मेहमानों के साथ न जाने कौन सी हरकत कर दें। ये ख्याल आते ही हजरत लूत अलैहिस्सलाम घबरा गए। वज़ाक बिहिम ज़रा, हजरत इब्राहिम का दिल, हजरत लूत का दिल खौफ से भर गया। वकाल हाज़ा यौमुन असीब, कहा कि आज तो बड़ी मुश्किल का दिन आ गया, इधर ये मेहमान पहुंचे उधर कौम के लोग दौड़ते दौड़ते हजरत लूत के घर पहुंचे। वजाअहु कौमुहु युहरऊना इलैह, लूत अलैहिस्सलाम की कौम के बदकार सब उनके घर को उन्होंने घेर लिया, पहुंच गए सब, मजमा लगा लिया, भीड़ लगा लिया। हजरत लूत ने बड़ी मिन्नत के अंदाज में कहा, काला या कौम हाउलाई बनाती हुन्न अतहरु लकुम, कहा कि ऐ मेरी कौम के लोगों, तुम्हारी बीवियां हैं जो मेरी बेटियां हैं, हर नबी अपनी कौम का रूहानी बाप होता है, यहां हजरत लूत अपनी सगी बेटियों का नाम नहीं ले रहे हैं, अपनी कौम की बेटियों को अपनी बेटियां कह रहे हैं, कह रहे हैं मेरी कौम के लोग ये मेरी बेटियां हैं, ये तुम्हारे लिए ज्यादा पाक साफ हैं, तो अल्लाह के वास्ते मेरे मेहमानों के सामने मुझे जलील मत करो। फला तुखजून फी ज़ैफी, मेरे मेहमानों फत्तकुल्लाह वला तुखजून फी ज़ैफी, अल्लाह से डरो मेरे मेहमानों के सामने मुझे रुसवा मत करो। अलैसा मिनकुम रजुलुर रशीद, क्या पूरे जमात में कोई एक आदमी भी समझदार नहीं है, क्या एक आदमी के अंदर भी सूझबूझ नहीं है कि कम से कम मेहमान को तो जाने दो। मगर बड़ी खबीस कौम थी हजरत लूत अलैहिस्सलाम की, कहने लगे हमने आपको मना किया था कि किसी को मेहमान नहीं बनाना, क्यों बनाया आपने मेहमान, और आप कह रहे हैं कि हम अपनी औरतों के पास जाएं, अपनी बीवियों के पास जाएं। कहा कि
لقد علمت ما لنا في بناتك من حق, آپ کو معلوم ہے ہمیں آپ کی بیٹیوں سے, ہمیں اپنی عورتوں سے کوئی مطلب نہیں ہے. وَإِنَّكَ لَتَعْلَمُ مَا نُرِيد, آپ جانتے ہیں ہمیں کیا چاہیے. اللہ اکبر. حضرت لوط علیہ السلام نے بڑے درد بھرے لہجے میں کہا, قَالَ لَوْ أَنَّ لِي بِكُمْ قُوَّةً, کاش کہ میرے پاس تمہارے مقابلے کی طاقت ہوتی ہوتی میں مار کے بھگا دیتا یہاں سے. او آوی الى رکن شدید, اور کاش کہ میرا کوئی بڑا خاندان ہوتا, کوئی مضبوط سہارا ہوتا, تو آج میرے مہمانوں کے سامنے مجھے اتنا رسوا اور ذلیل ہونا نہ پڑتا. اب فرشتوں نے دیکھا حضرت لوط علیہ السلام کی یہ پوزیشن ہے, تو فرشتوں نے وضاحت کر دی, قالو یا لوط انا رسل ربی کا, کہا اے لوط گھبرائیے نہیں, ہم کوئی انسان نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ یہ کوئی کام غلط کام کر سکیں گے, ہم آپ کے رب کے فرشتے ہیں, ہم عذاب لے کر کے آئے ہیں. لئی یصلوا الیک, ان کی مجال نہیں کہ آپ کو ٹچ کر سکیں, آپ کے قریب پہنچ سکیں. فاسر باہلک بقطع من اللیل, تو اے لوط آپ ایک کام کریں کہ اپنے گھر والوں کو رات کی تاریکی میں لے کر کے یہاں سے نکل جائیں. ولا یلتفت منکم احد, اور کوئی مڑ کر کے نہ دیکھیں, بستی سے نکلے بس ڈائریکٹ نکلتے چلے جائیں, مڑ کر کے نہ دیکھیں. الا امرأتک, سب لوگ آپ کی فیملی کا جائے گا, آپ کی بیٹیاں جائیں گی, آپ کے گھر والے سب جائیں گے, آپ کی بیوی نہیں جائے گی. کیوں؟ انہ مصیبہا ما اصابہم, آپ کی بیوی کو بھی وہی عذاب ملے گا جو ان کو ملے گا. حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کافر تھی, ایمان نہیں لائی تھی. ایک پیغمبر کی بیوی ایمان نہیں لا سکی, لوط علیہ السلام کی بیوی بھی ایمان نہیں لائی اور نوح علیہ السلام کی بیوی بھی ایمان نہیں لائی. لہذا اگر کوئی بہت نیک انسان ہے اور اس کا بیٹا بگڑ جائے تو لوگ فٹ سے کہہ دیتے ہیں بھائی زمانے کو سدھار کے کیا کیا کہ آپ اپنے بیٹے کو نہیں سدھار سکے. بھائی ممکن ہے اس نے اپنی کوشش کی ہو, توفیق دینے والا تو اللہ ہے. حضرت نوح علیہ السلام 950 سال تک اللہ کے دین کی تبلیغ کرتے رہے, اپنے بیٹے کو مسلمان نہیں بنا سکے, ایک بیٹا ان کا ڈوب گیا, مر گیا, ختم ہو گیا, بیوی ان کی ایمان نہیں لا سکی. لوط علیہ السلام کی بیوی, اس کا بھی انجام دیکھیے آپ, کہ فرشتوں نے کہا سب جائیں گے, آپ کی بیوی نہیں جائے گی. کانت من الغابرین, وہ پیچھے رہے گی, وہ جو عذاب آئے گا اس کے اوپر بھی آئے گا. یہاں ایک بات نوٹ کر لیں, لوط علیہ السلام کی بیوی مشرک تھی, کافر تھی, بدکار نہیں تھی. اللہ کے کسی پیغمبر کی بیوی بدکار نہیں رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو اس چیز سے محفوظ رکھا ہے, کسی نبی کی بیوی بدکار فاحشہ نہیں ہو سکتی. اسی لیے حضرت عائشہ کے اوپر جب جھوٹا الزام لگا تو اللہ نے جو سورہ نور کی آیتیں نازل کی تو اس میں بات یہ بھی کہی کہ کیسے تم لوگوں نے اپنی زبان سے یہ بات نکالی, تمہیں تو سنتے ہی کہہ دینا چاہیے تو سبحانک ھذا بہتان عظیم, یہ تو بہت بڑا بہتان ہے. جب پاک لوگوں کو پاک عورتیں ملتی ہیں تو اللہ کے پیغمبروں کو ناپاک عورتیں نہیں مل سکتی. تو لوط علیہ السلام کی بیوی مشرک تھی, بدکار نہیں تھی. فرشتوں نے کہا عذاب آئے گا اور آپ کی بیوی بھی گرفتار ہوگی. ان موعدہم الصبح, بس صبح کا انتظار کیجئے, صبح آئے گی اور ان کے اوپر عذاب لے کر کے آئے گی. اب عذاب کیسا آیا, یہاں ایک بات نوٹ کر لیجئے, اللہ تعالیٰ عذاب جو دیتا ہے اس کے عذاب میں بھی کچھ عبرت ہوتی ہے. الجزاء من جنس العمل, جیسا عمل ہوتا ہے ویسا عام طور سے اللہ تعالیٰ اس کی سزا اور اس کا بدلہ دیتا ہے. لوط علیہ السلام کی بستی کا عمل کیا تھا, نیچرل طریقے کو چھوڑ کر کے ان نیچرل طریقے کو انہوں نے اپنایا, صحیح طریقے کو چھوڑ کر غلط طریقہ اپنایا, تو اللہ نے ان کی بستی کو الٹ دیا. فلما جاء امرنا جعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہا حجارۃ من سجیل منضود, ہمارا عذاب آیا تو ہم نے پوری بستی کو الٹ دیا, اوپر کے حصے کو نیچے کر دیا, اور ہم نے آسمان سے پتھر برسائے. آسمان سے پتھر تو نہیں برستا عام طور سے, آسمان سے بارش برستی ہے, لیکن اللہ نے اس دن نیچرل طریقے کے بجائے ان نیچرل بارش کی, کیونکہ اس قوم کا جو عمل تھا وہ نیچر کے خلاف تھا, وہ فطرت کے خلاف تھا. اور پتھر کیسے برس رہے تھے, اللہ نے کہا حجارتم من سجیل. سجیل کے معنی کیا ہوتے ہیں, حافظ ابن کثیر کہتے ہیں سجیل فارسی کا لفظ ہے, اٹس اے پرشین ورڈ, یہ سنگ گل سے بنا ہے, سنگ گل مٹی سے بنا ہوا پتھر, پکی ہوئی مٹی سے جو کنکری بنتی ہے دیٹ از کالڈ سجیل, اس کو سجیل کہا جاتا ہے. پکی ہوئی مٹی کے
छोटे छोटे पत्थर बरस रहे हैं, कंकर बरस रहे हैं, और हर कंकर पर मुसव्वमतन इंद रब्बिक, अल्लाह की तरफ से हर कंकर पर नाम लिखा हुआ है, निशान लगा हुआ है, यह किसके ऊपर गिरेगी। पूरी बस्ती पर वो पत्थर बरसे और पूरी बस्ती तबाह हो गई। वमा ही अमिन अज़्ज़ालिमीन बिबईद, अल्लाह ने फरमाया सूरह हूद के अंदर कि ऐ मुशरिकीन मक्का, वो बस्ती बहुत दूर नहीं है तुमसे, तुम्हारे सफर में है, तुम्हारे तिजारत के काफिले गुजरते, जाओ देखो उस बस्ती का अंजाम क्या हुआ। तो मेरे भाइयों, लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती का यह अंजाम हुआ। इसीलिए बहुत सारे लोग इस अमल को, होमोसेक्सुअलिटी को, हम जिनसी को लेवातत भी कहते हैं, मगर याद रखिए उलमा ने मना किया है, इस अमल को लेवातत नहीं कहना चाहिए। लेवातत का मतलब लूत अली सलाम से कनेक्शन हो रहा है, तो लूत अली सलाम से इस अमल का कनेक्शन मत कीजिए, इसको कहिए हजरत लूत की कौम का अमल, अमलो कौम लूत कहा जा सकता है। लेवातत कहने से अहले इल्म ने मना किया है इसको। यहां एक चीज और नोट कर लीजिए कि यह जो लूत अली सलाम की कौम थी, इसके गुनाह में ये लोग इतने गर्क थे कि अल्लाह ताला ने सूरह हिज्र में एक बड़ा प्यारा जुमला इस्तेमाल किया अल्लाह ने। और यहां मैं आपको बता दूं कि पूरे कुरान में अल्लाह ने कहीं अपने नबी की कसम नहीं खाई, यहां अल्लाह ने अपने नबी की कसम खाई, अपने नबी की जिंदगी की कसम खाई। अल्लाह ने फरमाया सूरह हिज्र में, लअम्रुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यामहून, ऐ मेरे नबी आपकी जिंदगी की कसम, आपकी उम्र की कसम, ये लोग अपने नशे, अपने गुनाह के नशे में अंधे हो गए थे। इंसान को अगर गुनाह का नशा हो जाए, गुनाह की लत पड़ जाए और इंसान उस गुनाह का आदि हो जाए, ये बड़ी खतरनाक बात है मेरे भाई। अगर इंसान से गलत काम हो रहा है, कम से कम इतनी गुंजाइश रहनी चाहिए कि अल्लाह जब तौफीक दे तो रुजू कर ले, लेकिन अगर इंसान को लत हो जाए, नशा हो जाए किसी गुनाह का, तो बहुत मुश्किल है कि वो पीछे हटे। हजरत लूत की कौम को उस गुनाह का लत लग चुकी थी। आज बहुत सारे समाज में, बहुत सारे माशरों में वही काम जिसकी वजह से इतना भयानक अजाब अल्लाह का नाजिल हुआ, आज बहुत सारे माशरों में, बहुत सारे समाज में वो अमल बड़े फख्र से किया जाता है। अदालतें उसको जायज करार देती हैं, अदालतों से उसके जवाब के फैसले और जजमेंट दिए जाते हैं। जाहिर है कि अल्लाह का कानून तब भी वही था, आज भी वही है। ये कोरोना, ये बर्ड फ्लू, ये दुनिया भर की वबाएं, ये मुसीबतें, अल्लाह के नबी की हदीस है, फहाशी और बदकारी जब खुल करके होने लगेगी तो ऐसी ऐसी बीमारियां आएंगी कि जो बाप दादा ने नाम भी नहीं सुना था। और एड्स का जो सबसे पहला मरीज था, जाकर के आप रिसर्च कर लें, एड्स का सबसे पहला जो मरीज था वो इसी लूत अलैहिस्सलाम की कौम वाला जो अमल था, इसी अमल की वजह से उसके अंदर जो है एड्स के जरासीम पाए गए थे। सबसे पहला मरीज इसी वजह से पाया गया था। अल्लाह ताला हमारे मुआशरे को इस गंदगी से पाक करते। दूसरे नबी जिन पर आज हमें गुफ्तगू करनी है, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम है। शुएब अलैहिस्सलाम को जिस बस्ती की तरफ रसूल बना करके भेजा गया, उस बस्ती का नाम कुरान में मदियन बताया गया है। यह मदियन कौन, क्या था? मदियन असल में हजरत इब्राहिम के एक बेटे का नाम भी था। हाफिज इब्न कसीर ने लिखा है कि मदियन हजरत इब्राहिम के एक बेटे का नाम था और उन्हीं की नस्ल से आगे चल करके ये पूरी कौम थी जो मदियन थी। और उस जमाने में रिवाज था अपने बाप दादा के नाम पे लोग अपने कबीले का, अपने गांव का नाम रखते थे। तो ये मदियन जो है वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम था। बहरहाल ये मदियन जो कौम थी बड़ी खुशहाल कौम थी, ताजिर लोग थे, बिजनेसमैन लोग थे, अल्लाह ने बड़ा पैसा दिया था। लेकिन एक बहुत बड़ी इनके अंदर खराबी थी, शिर्क भी करते थे, और दूसरी बहुत बड़ी खराबी थी, नाप तौल में कमी करते थे। सामान लेना होता था पूरा लेते थे, देना होता था डंडी मारते थे, चोरी करते थे। नाप तौल में कमी इस कौम की पहचान थी। अल्लाह ने इस कौम में शुएब अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। अब यह शुएब कौन है? बहुत सारे लोगों को का यह कहना है कि यह शुएब वही है जो मूसा अलैहिस्सलाम के ससुर थे, लेकिन तहकीक के बाद यह मालूम हुई कि वो दूसरे थे। हजरत मूसा के जो ससुर थे मदियन में जिनसे मुलाकात हुई, वो शुएब नहीं थे, वो कोई दूसरे थे। हजरत शुएब ने अपनी कौम को तबलीग की, समझाया और उनको इस नाप तौल में कमी करने से रोका। एक तो ये लोग नाप तौल में कमी करते थे, दूसरा ये काम करते थे कि ये रास्तों में चौकियां बना बना के गुंडा टैक्स वसूल करते थे। इन्होंने बाकायदा चौकियां बनाई थी और जो राहगीर गुजरते थे उनसे टैक्स वसूल करते थे और जान से मारने की धमकी देते थे।
اللہ تعالیٰ نے شعیب علیہ السلام کا واقعہ سورہ آراف میں، سورہ ہود میں اور قرآن میں دوسرے مقامات پر تفصیل سے بیان کیا. پہلے آئیے سورہ آراف کی آیتیں پڑھتے ہیں. وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. اور یاد کرو ہم نے شعیب کو بھیجا مدین کی طرف، مدین کے بھائی شعیب کو بھیجا، انہوں نے جا کر کے کہا ہے میری قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو جس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے. قد جاءتکم بینۃ من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس دلیل آ چکی ہے. فَأَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. کہا ہے میری قوم کے لوگوں ناپ تول میں کمی مت کرو اور لوگوں کا حق مت مارو. وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ، لوگوں کو کوئی چیز دو تو پوری دو، حق مت مارو. دنیا کی ساری حق تلفی اس ایک سینٹنس کے اندر آ گئی، ولا تبخسوا الناس، لوگوں کے حق میں کمی مت کرو. والدین اگر اپنے اولاد کا حق مارے یہ بھی ناپ تول میں کمی ہے، یہ بھی بخس ہے، یہ بھی کمی ہے، یہ بھی لوگوں کا حق مارنا ہے. اولاد اپنے والدین کا حق نہ ادا کرے یہ بھی حق تلفی ہے. پڑوسی اپنے پڑوسی کو تکلیف پہنچائے یہ بھی حق تلفی ہے. بیوی اپنے شوہر کی بات نہ مانے، اپنے شوہر کی اطاعت نہ کرے یہ بھی حق تلفی ہے. شوہر اپنی بیوی کے حقوق نہ ادا کرے یہ بھی حق تلفی ہے. وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ، دنیا جہان کی ساری حق تلفی اس ایک سینٹنس کے اندر، اس ایک لفظ کے اندر آ گئی. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا، اور حضرت شعیب نے کہا زمین میں فساد مت مچاؤ، یہ ڈاکے مت ڈالو، یہ راستے میں گنڈا ٹیکس مت وصولو. ذالکم خیر لکم ان کنتم مومنین، اللہ تعالیٰ تمہیں روزی دے رہا ہے، بزنس مین لوگوں، تاجر لوگوں، آرام سے زندگی گزار رہے ہو، کیا دقت کیا ہے، پرابلم کیا ہے. سورہ ہود میں حضرت شعیب نے، سورہ ہود میں جو آیات ہیں حضرت شعیب نے وہاں ایک لفظ استعمال کیا، بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مومنین، اللہ تعالیٰ نے جو بچت دی ہے تمہیں وہ کافی ہے، وہ بہتر ہے تمہارے لیے. علامہ ابن کثیر کہتے ہیں کہ حرام کو چھوڑ کر کے حلال جو مل رہا ہے وہ کافی ہے انسان کے لیے. اللہ تعالی کی بچت، اللہ کی بچت کہا اس کو، بقیت اللہ، اللہ کی بچت تمہارے لیے کافی ہے. انسان سمجھتا ہے ہم حرام کما لیں گے، زیادہ کما لیں گے. نہیں صاحب، آپ زیادہ نہیں کما رہے ہیں، آپ زیادہ کما کر کے اپنا نقصان کر رہے ہیں. اس لیے کہ جو حلال، حرام کو چھوڑ کر کے جو حلال ہے وہ زیادہ بہتر ہے. ایک آدمی 100 روپیہ کسی کو قرضہ دیتا ہے اور 120 لیتا ہے، بظاہر ایسا لگتا ہے کہ بھائی 100 روپے میں اس نے 20 روپیہ کما لیا، فائدہ ہوا اس کا. اور ایک آدمی 100 روپیہ میں 2.5% زکات دے رہا ہے تو بظاہر ایسا لگتا ہے 2.5 روپے کا نقصان ہوا اس کا، مگر اللہ کیا کہتا ہے، یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقہ اور زکات کو بڑھاتا ہے. ہمیں لگتا ہے کہ گھٹ رہا ہے، اللہ کا وعدہ نہیں وہ گھٹ نہیں رہا ہے، بڑھ رہا ہے. اور ہمیں لگتا ہے کہ بڑھ رہا ہے، اللہ کا وعدہ ہے وہ بڑھ نہیں رہا، وہ مٹ رہا ہے. آج ملک کے ملک تباہ ہیں، انٹرسٹ بیسڈ اور سودی نظام پر جو پوری دنیا قائم ہے، اس نظام کی وجہ سے پورے پورے ملک تباہ ہیں، پورے پورے ملک جو ہے آج مندی اور کساد بازاری کا شکار ہے. تو حضرت شعیب نے کہا کہ بھائی یہ کام مت کرو. ولا تقعدوا بكل صراط، یہ راستے میں بیٹھ کر کے گنڈا ٹیکس مت وصولو. وَتَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ مَنْ آمَنَ بِهِ وَتَبْغُونَهَا عِوَجًا، اور جو لوگ اللہ پر ایمان لا رہے ہیں ان کو تم مت روکو. شعیب علیہ السلام توحید کی دعوت دے رہے ہیں، اب ان کے اوپر جو لوگ ایمان لا رہے ہیں ان کو ستا رہے، تکلیف دے رہے ہیں، کہا ایسا کام مت کرو. تو شعیب علیہ السلام کی قوم نے جواب کیا دیا، کہا کہ اے شعیب تم نماز پڑھتے ہو، اپنی نماز پڑھو، ہمارے فائنینشیل مسائل میں تم انٹرفیئر کیوں کرتے ہو؟ بھئی ہمارے لین دین کا مسئلہ ہے، ہم پروفٹ کما رہے ہیں، ہم اگر ڈنڈی مار رہے ہیں، ہم ناپ تول میں کمی کریں تمہارے باپ کا کیا جاتا ہے. قالوا یا شعیب اصلاتک یامرک ان نترک ما یعبد آباؤنا، کہا کہ اے شعیب تمہاری نماز کیا تم کو یہی حکم دیتی ہے کہ ہمارے باپ دادا جس کی عبادت کرتے تھے اس کو چھوڑ دیں؟ او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء، یا اپنے مال میں ہم جو کرتے چلے آئے وہ چھوڑ دیں؟ بھئی تم نماز پڑھو، تمہاری نماز کے اس سے کیا مطلب ہے؟ یہاں یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ شعیب علیہ السلام کی قوم کی جو ذہنیت تھی اسی کا نام کیپیٹلزم ہے، اسی کا نام ہے پونجی واد،
इसी का नाम है सरमायादारी का निजाम जो आज दुनिया में राज है। माल हमारा है, हम जहां चाहे खर्च करें। अल्लाह ने कहा नहीं, माल तुम्हारा नहीं है, माल हमने तुमको दिया है, ये माल हमारा है, तुमको हमने इस्तेमाल करने को दिया है। भाई अगर माल हमारा होता तो फिर अल्लाह ताला ने ये तय क्यों किया कि यहां खर्च करो यहां मत खर्च करो, माल हमारा है। अल्लाह ने कहा नहीं, मिम्मा आता कोमुल्ला, अल्लाह ने तुमको दिया है। अगर कोई चीज आपको कोई अमानत के तौर पर इस्तेमाल करने को दे, इसका मतलब यह नहीं है कि वह आपकी चीज हो गई। और सरमायादारी और कैपिटलिज्म का मतलब यही होता है कि माल हमारा है, इसमें गरीब का कोई हक नहीं, इसमें मजदूर का कोई हक नहीं, इसमें दूसरे का कोई हक नहीं। शोएब अलैहिस्सलाम की कौम ने वही जवाब दिया, कहा तुम नमाज पढ़ो, तुम्हारी नमाज से हम तुम्हें नहीं रोकते, लेकिन तुम हमें इससे क्यों रोक रहे हो। इन्नकल अंतल हलीमुर रशीद, तुम तो समझदार आदमी हो शोएब, तुम क्यों हमें रोक रहे हो। अब हजरत शोएब ने जो जवाब दिया है वो बड़ा प्यारा जवाब दिया है। और यहां एक बात नोट कर लें कि हजरत शोएब खतीब थे। उलमा कहते हैं खतीबुल अंबिया, तमाम नबियों में खिताबत की सलाहियत, तकरीर करने की सलाहियत, लेक्चर देने की सलाहियत हजरत शोएब के अंदर थी। बड़ी प्यारी तकरीर वो करते अपनी कौम के सामने। قال يا قومي أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا, कहा है मेरी कौम के लोगों ये बताओ, अल्लाह ताला की तरफ से मुझे दलील भी मिली है, मुझे नबूवत भी मिली है, वरज़क़नी मिन्हु रिज़्क़न हसना, और अल्लाह ताला ने मुझे खुशहाल भी बनाया है, मेरा अच्छा खासा बिजनेस भी है, मैं खुशहाल हूं, मैं पैसे वाला हूं, मुझे तुम्हारे बिजनेस से कोई लालच नहीं, तुम्हारे पैसे का कोई लालच नहीं है। वमा उरीदु अन उखालिफकुम इला मा अनहाकुम अन्हु, और ऐसा भी नहीं है कि मैं जिस चीज से तुमको मना कर रहा हूं वो काम मैं कर रहा हूं, नाप तौल में कमी से मैं मना कर रहा हूं। मेरा बिजनेस उठा के देख लो, मेरा कारोबार उठा के देख लो, मैं इस गंदगी से पाक हूं, मैं ये काम नहीं कर रहा हूं। कहां है मेरी कौम के लोगों, कुछ समझ बूझ से काम लो, मुझे तुम्हारा नुकसान करके क्या मिलेगा। भाई मैं तो अल्लाह का पैगंबर हूं, अल्लाह का नबी हूं, और मैं खुशहाल हूं, मैं तुम्हारे पैसे का मोहताज नहीं हूं, मैं तुमसे पैसा नहीं मांग रहा हूं। इन उरीदु इल्ला इस्लाह, मेरा मकसद है तुम अपनी इस्लाह कर लो, मेरा मकसद बस इतना है तुम अपनी इस्लाह कर लो, मस्तता तू, मुझसे जितना हो सकेगा मैं इस्लाह का काम करूंगा। वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह अलैही तवक्कलतु व इलैही उनीब, और मेरा भरोसा अल्लाह की जात पर है, अल्लाह की तौफीक से मैं ये काम कर रहा हूं। कौम शुएब का जवाब क्या था, मदियन वालों का जवाब क्या था, कुरान मजीद का नवा पारा स्टार्ट हो रहा है। قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا, कहा है शुएब, देखो सीधी सीधी बात हमारी समझ लो, या तो तुम हमारे मजहब में वापस आ जाओ, वरना हम तुम्हें और तुम्हारे ये जो गिने चुने इस्लाम ईमान लाने वाले लोग हैं सबको बस्ती से निकाल देंगे। हजरत शुएब ने कहा अवलव कुन्ना कारहीन, जबरदस्ती करोगे क्या हमारे ऊपर, अगर हम तुम्हारे दीन में नहीं आना चाहे तब भी जबरदस्ती हमें अपने दीन में तुम वापस लोगे। और उसके बाद हजरत शुएब ने कहा कि अल्लाह ताला ने हमें नजात दी है तुम्हारे शिर्क से, तुम्हारे कुफर से, उसके बाद हम दोबारा तुम्हारे दीन में दाखिल हो जाएं, ये तो अल्लाह के ऊपर बहुत बड़ा झूठ हो जाएगा, बहुत बड़ा बोहतान हो जाएगा। वमा यकून लना अन नऊद फीहा इल्ला अन यशा अल्लाह, और कहा कि हम ऐसा कभी नहीं कर सकते कि हम तुम्हारे दीन में दोबारा चले जाएं, इस्लाम लाने के बाद कुफ्र का रास्ता अपनाएं, यह हमसे नहीं हो सकता। हां अल्लाह ताला की मर्जी हो तो अलग बात है। इससे एक नुक्ता मिला कि इंसान अगर ईमान पर जमा है तो यह भी अल्लाह की तौफीक से है, वरना अल्लाह दिलों को फेरने वाला है। अल्लाह कब किसके दिल को फेर दे और मौत के पहले इंसान ईमान से हट जाए, कोई गारंटी नहीं है मेरे भाई। इसलिए हमेशा यह दुआ भी करते रहना चाहिए कि ऐ अल्लाह हमारे दिलों को अपने दीन पर जमाए रख, या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक, ये दुआ अल्लाह के नबी ने सिखाई, ये दुआ पढ़ते रहना चाहिए। कालल मलऊ लजीन कफरू मिन कौमिही, हजरत शुएब की कौम के लोगों में जो काफिर थे उन्होंने कहा लैन तबा तुम शुएबन इन्नकुम इज़ल लखासिरून, ये शुएब तुम्हारा नुकसान करा रहा है, तुम्हारा जो प्रॉफिट मिल रहा है तुमको, जो नाप तौल में तुम कमी करके पैसा कमा रहे हो, ये तुमको नुकसान करवा रहा है तुम्हारा। अब अल्लाह ताला ने अजाब भेजा, समझा के बुझा के हर तरीके से हजरत शुएब थक गए,
تو اللہ سے دعا کی کہ ربنا افتح بیننا ربنا افتح بیننا وانت خیر الفاتحین, اے اللہ ہماری قوم کے درمیان فیصلہ کر دے, تو سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. اللہ نے تین ٹائپ کا عذاب بھیجا حضرت شعیب کی قوم کے اوپر. پہلے گرمی آئی, 7 دن تک ہوا چلنا بند, اتنی گرمی لوگ بے حال پریشان, ہوا چلی نہیں رہی ہے, لوگ گھروں سے نکل کے جنگلوں کی طرف بھاگے. اب جب جنگل میں گئے تو آسمان میں ایک بادل نظر آیا. اب ظاہر ہے گرمی سے پریشان کوئی بادل دیکھ لے, دھوپ سے پریشان کوئی بادل دیکھ لے, تو بادل کے نیچے سب لوگ اکٹھا ہو گئے, جتنے لوگ تھے اس بدلی کے نیچے اکٹھا ہو گئے. اور جیسے ہی سب لوگ اس بدلی کے نیچے اکٹھا ہوئے, اس بدلی سے انگارے برسنے لگے, اور اس کے بعد زمین سے زلزلہ آیا, اور آسمان سے ایک زوردار چنگھاڑ, ایک زوردار آواز آئی, اور سب کے کانوں کے پردے اور ان کے کلیجے پھٹ گئے. تو یہ تین ٹائپ کا عذاب آیا, ایک تو عذاب و یوم الزلہ بادل کی شکل میں عذاب آیا, اور یہاں بھی دیکھیے وہی اللہ تعالیٰ کا قانون اپلائی ہو رہا ہے, الجزاء من جنس العمل, جیسا عمل ہے ویسا عذاب ہو رہا ہے. عمل کیا تھا؟ لگ رہا تھا ہم پروفٹ کما رہے ہیں, ہم ناپ تول میں کمی کر کے فائدہ کما رہے ہیں. اللہ نے پہلے بادل بھیجا, دیکھ کے لگ رہا تھا بدلی آ گئی, راحت مل گئی, لیکن وہ بدلی در حقیقت انگارہ برسانے کے لیے, آگ برسانے کے لیے آئی تھی. انسان سمجھتا ہم حرام طریقے سے کما کے پروفٹ کما رہے ہیں, تو پروفٹ نہیں تو لاس کما رہا ہے, تو برباد کر رہا ہے اپنی عبادتوں کو, تو برباد کر رہا ہے اپنی نسلوں کو, تو برباد کر رہا ہے اپنے بچوں کو. تو پہلے انگارے برسے, پھر زمین سے زلزلہ آیا, اور پھر آسمان سے زوردار چنگھاڑ کی آواز آئی, اور پوری قوم تباہ ہو گئی, اور ایسی تباہ ہوئی کھنڈر بن گئی, لگتا ہی نہیں تھا کبھی یہاں لوگ رہتے تھے. الذین کذبوا شعیبا کان لم یغنوا فیہا, جن لوگوں نے شعیب کو جھٹلایا, آج ان کی بستیوں کو دیکھو تو لگتا ہے کہ یہاں کبھی کوئی تھا ہی نہیں. اور جب قوم کے اوپر عذاب آیا تو شعیب علیہ السلام نے پلٹ کر کے دیکھا اور کہا, یا قومی لقد ابلغتکم رسالات ربی ونصحت لکم, اے میری قوم کے لوگوں, میں نے اپنی ذمہ داری میں کوئی کوتاہی نہیں کی, میں نے ہر طریقے سے تمہیں سمجھایا لیکن تم نے میری بات نہیں مانی. فکیف آسا علی قوم کافرین, تو تمہارے جیسی کافر قوم کے اوپر میں افسوس کر کے کیا کروں, میں رنج کر کے کیا کروں. تو یہ شعیب علیہ السلام کی قوم تھی جس کا یہ بھیانک انجام ہوا. حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم سے ہم سب کے لیے بہت بڑا سبق یہ ہے, بھائی اسلام نے تجارت کو حلال کیا ہے, اور تجارت کرنا اور پیسہ کمانا اسلام میں اچھی چیز ہے. اللہ کے نبی سے پوچھا گیا, ایل قصب خیر, سب سے بہترین کمائی کون سی ہے؟ مسند احمد کی صحیح روایت ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا, کل بیع مبرور, تجارت سب سے بہترین کمائی ہے, وہ عمل الرجل بیدہ, اور انسان کا اپنے ہاتھ سے کام کر کے کمانا سب سے بہترین کمائی ہے. تو تجارت کرنا, پیسے کمانا, اسلام نے اس کو الاؤ ہی نہیں کیا, اسلام نے ابھارا ہے, مگر اس کی کچھ کنڈیشنز بتائی ہیں. ہمارے یہاں لوگ بزنس کرتے ہیں, کرتے پہلے فتوا بعد میں پوچھتے ہیں, کام شروع کر دیتے اس کے بعد کہتے ہیں مولوی صاحب یہ کام کرنا کیسا ہے. کام کرنے سے پہلے پوچھنا چاہیے کام کرنا کیسا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے مارکیٹ میں جاتے تھے اور کہتے تھے, ہمارے مارکیٹ میں لین دین نہ کرے مگر وہ جو دین کی سمجھ رکھتا ہو. بھئی حدیث کی کتابوں میں زکات کا چیپٹر ہے, نماز کا چیپٹر ہے, طہارت کا چیپٹر ہے, ویسے ایک پورا چیپٹر کتاب البیوع کا بھی ہے, تجارت کا چیپٹر, ٹرانزیکشن کا چیپٹر, لین دین کا چیپٹر, کون سی تجارت حلال ہے, کون سی تجارت حرام میں, کیا کنڈیشنز ہیں اسلام کے اندر, سب بتایا گیا ہے. تو حضرت عمر کہا کرتے تھے کہ تجارت وہ کرے, بزنس وہ کرے ہمارے مارکیٹ میں جو دین کی سمجھ رکھتا ہو. اگر ایک انسان دیندار ہے اور تاجر ہے تو یہ بہت بڑی نعمت ہے میرے بھائی. آج دنیا کے تمام دینی ادارے اور دینی کام اور مسجدیں اور ادارے اور یتیم خانے, یہ تمام کے تمام انہی دیندار تاجروں کے صدقات اور ان کے تعاون سے چل رہے ہیں. تو یہ جو ایک مائنڈ سیٹ بنائیں گے کہ اسلام میں پیسہ کمانے سے منع کیا گیا, اسلام میں بزنس کو بہت زیادہ ترجیح نہیں دی گئی, یہ غلط مائنڈ سیٹ ہے. تمام صحابہ پیون لگے کپڑے نہیں پہنتے تھے بھائی صاحب, صحابہ میں حضرت عبدالرحمن ابن عوف جیسے کروڑ پتی بھی تھے, صحابہ میں عثمان غنی جیسے عرب پتی بھی تھے, صحابہ میں حضرت عباس جیسے صحابی بھی تھے, انتقال ہوا تو کروڑوں کی پراپرٹی چھوڑ کے گئے, اور صحابہ بڑے غیرت والے تھے.
उनकी जिंदगी में मुश्किल वक्त आया मगर उन्होंने खुददारी का रास्ता अपनाया। मैं एक मिसाल देके बात खत्म करता हूं। मक्का के महाजिर मदीना पहुंचे, हिजरत कोई आसान काम तो नहीं है। एक मामूली सी हिजरत हमारे यहां होती है, बनारस का कोई आदमी बेंगलोर चला गया, ऐसा तो नहीं बनारस में सब कुछ खत्म हो गया उसका, लेकिन फिर भी ये जो हिजरत होती है दुनिया के लिए, इस हिजरत में भी बड़ी कुर्बानियां होती हैं। कितने लोग हैं, बेंगलोर में इंतकाल हो गया, उनकी मैयत को उनके घर वाले देख नहीं सके। लॉकडाउन में तो हमने बहुत इस चीज को महसूस किया है। लेकिन वो हिजरत जो सहाबा ने की कि मक्का में जो छोड़ के गए तो छोड़ दिया, अब फाइनल अब जीरो से शुरू करना है मदीना में, अपना बिजनेस, अपनी प्रॉपर्टी, अपना बना बनाया सब कुछ छोड़ के अब जीरो से स्टार्ट करना है मदीना में जाके। लेकिन अल्लाह के नबी ने इस बहुत बड़े फाइनेंशियल क्राइसिस को कैसे हल किया, अल्लाह के नबी ने सहाबा को जमा किया और मदीना के अंसारियों को एक बहुत बड़ी कुर्बानी का हुक्म दिया। कहा देखो ये मक्का से हिजरत करके आए हैं, इनको तुमने पनाह दी है, इनको अपने शहर में रहने को दिया है, दैट इज नॉट एनफ, ये काफी नहीं है, तुम्हें एक काम और करना है, इनको भाई बनाना है, और भाई भी कैसा, अपने सगे भाई से बढ़कर इनको मानना है। और अल्लाह अकबर, तारीख में ऐसा भाईचारा कभी नहीं देखा गया। कोई रिश्तेदारी नहीं है मक्का के अंसारियों में और मक्का के महाजिरों में और मदीना के अंसारियों में, दोनों का मिजाज अलग है। मक्का वाले बिजनेस करते थे, मदीना के लोग खेती करते थे, दोनों का माइंड अलग है, दोनों की बस्तियां अलग हैं, दोनों में कभी रिलेशन नहीं हुआ। उसके बावजूद नबी की एक दावत पर मदीना के अंसारियों ने मक्का के महाजिरों को अपना भाई मान लिया। अब उन्हीं अंसारियों में एक सहाबी थे, हजरत साद इब्ने रबी अंसारी, उनका भाईचारा अल्लाह के नबी ने कराया हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ के साथ। अब्दुर्रहमान इब्ने औफ ताजिर पेशा आदमी थे, बिजनेसमैन थे, मक्का में सब कुछ छोड़कर मदीना आए हैं। हजरत साद कहते हैं अब्दुर्रहमान से, देखो भाई, मैं पूरे मदीना के अंसारियों में सबसे ज्यादा पैसे वाला आदमी हूं और मैं तुम्हें ऑफर करता हूं अक्से मोलक निसफ माली, मेरा आधा माल तुम ले लो, लिखा पढ़ी कर लो, आधा तुम ले लो। यहां एक फिट जमीन के लिए भाई भाई में कितने मुकदमे चल रहे हैं, कितने घरों में आज चंद हजार और चंद लाख रुपयों में भाई भाई में ऐसी दुश्मनी है कि भाई मरता है तो अपने बच्चों को वसीयत करके जाता है कि मेरे भाई से बात मत करना, उनसे रिश्ता मत रखना। ये आज हमारे बड़े बड़े महलों और बड़े बड़े बिल्डिंगों में हम रहने वाले लोग हैं और हमारे दिल कितने छोटे हैं मेरे भाइयों। सहाबा इकराम के घर छोटे थे लेकिन उनके दिलों को अल्लाह ने बहुत बड़ा बनाया था। अंसारी कह रहे हजरत साद इब्ने रबी कि मेरी प्रॉपर्टी, मेरा माल आधा तुम ले लो। उसके बाद अगला जुमला सुनिए, कहते हैं कि मेरी बीवियां हैं, तुम देख लो, किसी को पसंद कर लो, मैं तलाक दे देता हूं। भाई तुम नए हो शहर में, शायद तुमको रिश्ता ना मिले, भाई जिंदगी गुजारने के लिए शादी भी तो जरूरी है। कहा कि तुम मेरी किसी बीवी को पसंद कर लो, मैं तलाक दे देता हूं, इद्दत गुजार के वो निकाह कर ले तुम्हारे साथ। अब यहां फ्री में प्रॉपर्टी भी मिल रही है, शादी भी हो रही है, लेकिन ये अपने आप को डाउन करने वाला रास्ता था और खुददारी का रास्ता था कि अपने दस्तों बाजू पर भरोसा किया जाए। हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ ने जो जुमला इस्तेमाल किया है, कहा मेरे भाई अल्लाह बरकत दे आपके माल में, आपको के अहलोयाल में, मुझे ना आपका माल चाहिए ना मुझे आपकी बीवी से निकाह करना है, मैं बिजनेसमैन आदमी हूं, मुझे मार्केट का पता बता दीजिए। कहा कि मार्केट तो है लेकिन यहूदियों के कब्जे में है। आज मुसलमान हिंदुस्तान में जो बात करते हैं हम कि मुसलमान बहुत परेशान है, इस नुक्ते पर भी हमें गौर करने की जरूरत है। मदीना के उस मार्केट में जिसका नाम सूक कैनुका था, वो पूरी मार्केट यहूदियों की मार्केट थी, यहूदियों का होल्ड था उस मार्केट पे। यहूदियों की उस मार्केट पे मुसलमानों ने अपने हुनर से उसको अपनी मार्केट बनाया। ये हुनर होना चाहिए मुसलमान के अंदर। मईशत और तिजारत में हम जब तक आगे नहीं होंगे, मुल्क में हम तरक्की नहीं, हम पॉलिटिकल मजबूत होकर नहीं आगे बढ़ सकते हैं, इस मुल्क की सियासत में हमारा मुस्तकबिल अच्छा नहीं है मेरे भाई, क्योंकि हम अकलियत में हैं। इस मुल्क में हमारी तरक्की दो रास्तों से है, गैर मुस्लिमीन के साथ अच्छा सलूक और दावत के जरिए और तिजारत और मईशत के रास्ते में मजबूत होकर के। वो मार्केट सूको कैनुका का जो मार्केट था, यहूदियों का मार्केट था, हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ ने पनीर और घी का बिजनेस स्टार्ट किया, पनीर और घी का बिजनेस स्टार्ट किया और चंद महीनों की के बिजनेस के बाद अल्लाह ने इतनी बरकत दी कि शादी की उन्होंने। अल्लाह के नबी को पता चला, नबी ने पूछा कि शादी तुमने की है, बीवी को मेहर में क्या दिया है?
पहला सवाल नबी ने पूछा बीवी को महर में क्या दिया, हमारे यहां पहला सवाल यह होता है कि मिला क्या, ससुराल से पाए क्या हो। नबी ने पूछा दिया क्या तुमने अपनी बीवी को, कहा कि खजूर की गुठली के बराबर सोना दिया है। अल्लाह ने चंद महीनों की तजारत से इतनी बरकत दी कि बीवी को महर में, मैं बीवी को महर में सब कुछ तो उठा के नहीं दे देंगे, तो जिसके पास चंद महीने की तजारत में अल्लाह ने इतनी बरकत दी। और बाद में अब्दुर्रहमान इब्न औफ इतने पैसे वाले हो गए कि खुद कहते हैं कि मा रफातु हजरन इल्ला हसिबतु अन्नी अजदु ज़हबन औ फिज़्ज़तन, कि मैं पत्थर भी उठाता हूं तो मुझे गुमान होता है कि उसके नीचे सोना या चांदी मुझे मिलेगा। ये सहाबा थे मेरे भाई। तो शुएब अलैहिस्सलाम की कौम में हमारे और आपके लिए एक बहुत बड़ा सबक यह है कि हम बिजनेस में हमेशा इस पहलू को याद रखें, बकीयतुल्लाह खैरुल लकुम, हलाल के जरिए जो बाकी मिलेगा हमको, जो बचेगा वो हमारे लिए काफी, वो बेहतर है। हलाल का 10 हराम के 100 से बेहतर है, हराम का 100 उस हलाल के 10 के मुकाबले में हमारे लिए कहीं ज्यादा खतरनाक है। ये अगर हम हजरत शुएब के पूरे वाक्य में अगर ये जुमला हम याद कर ले, बकीयतुल्लाह खैरुल लकुम इन कुंतुम मोमिनीन, मैं समझता हूं कि शुएब अलैहिस्सलाम का वाकया हम समझ जाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ है रब्बुल आलमीन अंबिया किराम की जिंदगी का ये जो मुबारक सिलसिला शुरू हुआ है, अल्लाह ताला इस सिलसिले से हम सबको इबरत और नसीहत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए, और उन नबियों की कौमों ने जो गलतियां की हैं, जो गलत काम किए हैं, अल्लाह ताला उनसे हमें बचने की तौफीक अता फरमाए, हमारे मुआशरे को अल्लाह ताला उन गंदगियों से महफूज रखे, हर किस्म की वबा से, हर किस्म की परेशानी से अल्लाह हमें महफूज रखे। अल्लाह हमारे बीच में जो बीमार हैं अल्लाह उनको शिफाए कामिल आजिल अता फरमाए, जो ज़हनी तौर पर परेशान हैं अल्लाह उनकी ज़हनी उलझनों और उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे, जो घरेलू उलझनों के शिकार हैं अल्लाह उनके मसाइल को हल फरमा दे। अल्लाह हमारे दिलों में एक दूसरे की उल्फत और मोहब्बत पैदा फरमा दे। अल्लाह हमारी सफ़ों में इत्तेहाद पैदा फरमा दे। अल्लाह ज़ालिमों के ज़ुल्म से, शरीरों के शर से, हासिदों के हसद से हम सबकी हिफाजत फरमाए। रब्बुल आलमीन जब तक हमें दुनिया में जिंदा रखे, इस्लाम पर जिंदा रखे, और खात्मा हम सबका ईमान पर हो। आमीन। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।